तो आइए साथियों, स्वागत है आपका अपनी एसआर क्लासेस 91 में। जैसा कि जो प्री लेटर सीरीज़ थी, उस लेटर सीरीज़ का आज का लेटर रहेगा जेड। आज साथियों हम जेड से संबंधित सभी नियमों को जानेंगे, किस प्रकार से जो है जेड का प्रयोग किया जाता है। इंग्लिश में कोई एक अपने 4-5 ऐसे लेटर हैं जिनको हम जा का उच्चारण कर लेते हैं। जैसे आपका एक लेटर दिया गया है जे, है ना। जे से हमारा क्या होता है, जे से हमारा जो है जा बनता है। जैसे दिया आपका जॉब, जस्ट और जूस। तो कुछ एग्जाम्पल दिए हैं। अगला लेटर हमारा दिया जी। जी से भी हम लोगों ने कई बार जा बनाया है, जा बन जाता है। तो यदि आप लोगों को किसी भी नियम को समझने में डाउट हो रहा है तो एक हमने प्ले लिस्ट बना रखी, जिसमें आपको ए से जेड तक सभी लेटर के साउंड दिए हैं। आप प्ले लिस्ट विजिट करके इजली जी का उच्चारण देखना, वहाँ आपको आराम से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ जी से दिया आपका जीन, एज और सर्ज। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग यस। यस से भी हम लोग जो है सा का प्रयोग होता है और कभी कभी जो है जा बन जाता है। किस प्रकार से जा बनता है हमने प्रीवियस वीडियो में बनाया है। आपको प्ले लिस्ट विजिट करना है और एक एक लेटर के साउंड को जो है देख लेना है। जैसे आपका दिया गर्ल्स, बैग्स, एग्स, ठीक है। अब यहाँ पर साथियों दिया है एक्स। एक्स से भी जा बनता है। हमारा जो लेटर एक्स है उससे भी साथियों क्या है, जा बन जाता है। बट है क्या, जो आपका जे और जी दिया है वहाँ आपका नॉर्मल जे बनता है, जा बनता है। और एस है, एक्स है और क्या है, जेड है। इससे जो हमारा जा बनता है उस जा में थोड़ा वाइब्रेशन होता है। देख लेंगे। जैसे आपका दिया है जेनन, जेनियल, जाइलम। और आज का मेन जो हमारा लेटर है, तो आज का मुख्य जो लेटर है हमारा लेटर क्या है, जेड। तो आइए साथियों अब हम देखते हैं जेड से संबंधित उच्चारण, जेड का उच्चारण किस प्रकार से किया जाता है। वैसे सामान्यतः जो आपका जेड है, जेड का जा होता है। जैसे आपका दिया है जीरो, जिप और बज। इसी से रिलेटेड कुछ मीनिंग्स दी गई हैं। देखिए, जू, जैसे जू मीन्स आपका चिड़ियाघर दिया है। जिप, जिप मीन्स चेन। जेब्रा, जेब्रा आपका होता है अलग प्रकार का घोड़ा। ज़ीरो, शून्य। झील, जोश, जिंक, जस्ता, जोन, मंडल, जेनी, सनकी, जिप्पी, जोशीला। जूलॉजी, कह सकते हो जूलॉजी, जीव विज्ञान। जूम, तेजी से बढ़ाना। जोडियक, राशिफल। जिगजैग, टेढ़ा मेढ़ा। जेनियोर, कांटेदार छिपकली। तो आज के लिए साथियों इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।